हे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं PS2 कीबोर्ड जो मैंने अमेज़न से खरीदा है। तो अमेज़न पे ये दिखा रहा था कि इसे 7 दिन लगेंगे डिलीवर होने के लिए, लेकिन मुझे जो है ना ये सिर्फ 5 दिन में ही मिल गया है। वो दोस्तों इसलिए क्योंकि मैंने COD ऑर्डर करा था, यानी कि कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर करा था। आप भी नोटिस करना कि जब भी आप पहले ही पेमेंट कर देते हो तो आपका जो प्रोडक्ट है वो एक्यूरेट उसी डेट पे आता है जिस डेट पे आपको अमेज़न दिखाता है। लेकिन जैसे ही आप अमेज़न पे कैश ऑन डिलीवरी करते हो तो आपका प्रोडक्ट उस दिन पे नहीं आता है, उससे पहले ही आज 3 दिन या 2 दिन आ जाता है। तो सिंपली यहाँ पे मैंने अपना जो PS2 कीबोर्ड है वो यहाँ से अनबॉक्स कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा ब्लैक कीबोर्ड देखने को मिलता है यहाँ पे, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लैक कलर का प्रोडक्ट का ये एक कीबोर्ड है और बहुत ही डिसेंट क्वालिटी का है, यानी कि गुड कह सकते हैं, एक्सीलेंट नहीं। और उसके बाद आप देख सकते हैं ये सॉकेट PS2 का। तो दोस्तों अगर आप भी इस कीबोर्ड को खरीदना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाके इसको खरीद सकते हैं। और बहुत ही अच्छी ये जो है ना कीबोर्ड है। उसके बाद पीछे आपको जो है ना 2 स्टैंड देखने को भी मिलते हैं जिसकी मदद से आप इस कीबोर्ड को थोड़ा सा स्लाइटली हाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस कीबोर्ड के साथ मुझे एक कार्ड दिखा था, तो चलिए उस कार्ड को स्कैन करते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो मैं अपने फ़ोन में आ चुका हूँ। सबसे पहले क्या करूँगा, मैं स्कैनर में जाऊँगा और इस कार्ड को स्कैन करता हूँ, देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों जैसे ही मैंने कार्ड को स्कैन किया तो यहाँ पे मुझे व्हाट्सएप नंबर पे ले जा रहा है। तो अब आपको मैं वो कार्ड दिखाऊंगा, आप यहाँ पे कार्ड भी देख सकते हैं। तो होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।